हे गाइस, मैं आपको एक बात बताता हूँ। मैं 3 दिन से ऊपर छत पे सो रहा हूँ और मैं नीचे सोता था तो तब 7:30 लगभग 8 बजे उठता था। लेकिन जब से ऊपर सो रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे कोई अलार्म की ज़रूरत नहीं पड़ती किसी भी चीज़ की। सुबह 4 साढ़े 4 बजे ऑटोमेटिक पक्षियों की इतनी अच्छी आवाज़ होती है, वो अपने आप अलार्म बजाते हैं और अपने आप उठाते हैं। ये है गाँव की फीलिंग। और अभी अगर मैं शांत हो जाऊँ ना, अभी आपको भी आवाज़ आ रही होगी कैमरे में पीछे से, इतनी स्वीट्स आवाज़, मतलब इतनी मधुर आवाज़ है यार। सुन के मैं सोते सोते सुनता हूँ ना, हाँ मुझे पता लग गया कि सुबह हो गई है। तो ये फीलिंग है गाँव की, ये बेस्ट फीलिंग है यार। मॉर्निंग में कोई अलार्म की ज़रूरत नहीं, अलार्म चलता चलता आराम, पक्षी यार इतने अच्छे अच्छे आवाज़ देती है चारों तरफ से। एक बार फील करना ये आवाज़। हाउ इट्स नेचर, क्या ब्यूटीफुल नेचर है यार।